में आज हमारे पास मारुति सुजुकी स्विफ्ट 2019 के मॉडल, और इसमें प्रॉब्लम है, ये देखो आप देख रहे हो कैसे स्टीयरिंग कहाँ पर है ना, और टक टक की साउंड है इसमें। तो इसका हम खोलने वाले हैं कॉलम, स्टीयरिंग कॉलम पूरा कंप्लीट, और उसका करने वाले हैं रिपेयरिंग करने के बाद फिर देखेंगे कि हमारा ये टक टक और ये वाइब्रेशन ख़त्म होता है कि नहीं, देख लो। ठीक है, चलिए इसको खोलते हैं, खोल के करते हैं रिपेयरिंग। कोई भी वार्निंग लाइट नहीं मीटर में, गाड़ी स्टार्ट है बिल्कुल। ठीक है, किसी तरह का कोई वार्निंग नहीं। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा इसमें ईपीएस का किट भी इसी में, और ईपीएस का मोटर भी इसी में। ठीक है, ये नया वाला। और इसका खोलने के बाद भी हम अगर इसको देखते हैं तो ये हाथ से हिल नहीं रहा। ठीक है, देखो मैंने इसको पकड़ा, घुमा रहा हूँ, मतलब मैं हाथ से अपना पूरा जोर लगा दिया, लेकिन ये घूमा नहीं। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको खोला हुआ है हमने, पकड़ समझ चुप, देखो इसमें क्रॉस लगाएंगे, इसको घुमाएंगे, मतलब काफ़ी ज़्यादा फोर्स लगाने के बाद ये घूमा, लेकिन फंस रहा है बहुत ज़्यादा घूम ही नहीं रहा, झटके ले रहा। ठीक है, इसको हमने ये बोल्ट को खोल दिया और से इसको निकालेंगे। यहाँ पे एक लॉक है, इसको भी निकालना होगा, लॉक। तो दोस्तों फाइनली इसको हमने सर्विस कर लिया है। अभी जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये पहले मेरा ही दोनों हाथ लगा के ये घूम नहीं रहा था, और अभी सिंगल हैंड से मैं घुमा रहा हूँ, ये बंदा पकड़ा हुआ है, जो कि इतना स्मूथली है कि ज़्यादा जोर भी नहीं लगाना पड़ रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से ये फ्री होना चाहिए, ज़्यादा जाम हो जाता है तो जिसकी वजह से टक टक का साउंड आता है इसमें और फंस के चलता है। तो अब हम इसको गाड़ी में भी लगाएंगे, फाइनल असेंबल करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि इसमें हमारा फॉल्ट सॉल्व हुआ कि नहीं। ठीक है दोस्तों, फाइनल हमारा ये गाड़ी फिटिंग हो गया, गाड़ी अभी स्टार्ट है, बिल्कुल कोई भी वार्निंग इसमें है नहीं। जैसा कि पहले गाड़ी में था कोई भी वार्निंग नहीं था, और अभी भी कोई भी वार्निंग नहीं है, हॉर्न वगैरह बिल्कुल सही से बज रहा है। ठीक है, तो अब हम इसको चला के देखेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि इसमें जो कटकट का साउंड था, देखो ऐसे ही मैंने आपको सुनाया था। ठीक है, ठीक है, ये बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अब इसको चला करके देखते हैं हम। तो इसमें जो हमारा फंस रहा था ना स्टीयरिंग, इस तरीके से करने से वो बिल्कुल फ्री हो गया। अभी देखो मैं ये 2 उंगलियों से ऐसे चला रहा हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें। ठीक है दोस्तों, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। इस तरीके का रिपेयरिंग अगर आपको कराना हो स्विफ्ट डिज़ायर स्विफ्ट में, तो आप रिपेयरिंग करा सकते हैं हमसे कॉन्टैक्ट करके।